तो हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे अपने मोटरसाइकिल के जो ब्रेक है उनको अच्छे से सर्विस कर सकते हैं। तो मैंने एक बहुत पहले वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप कैसे जो अपने मोटरसाइकिल की जो साउंड प्रॉब्लम है उसको ठीक कर सकते हैं। जैसे कुछ लोगों को जो साउंड आती है जब वो ब्रेक अप्लाई करते हैं, पर कुछ लोगों की जो बाइक है उनमें फिर भी साउंड प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि उनका जो ब्रेक कैलिपर होता है वो विद टाइम इतना टाइट हो जाता है कि वो मूव नहीं कर पाता है। तो मैं आपको आगे की वीडियो स्टार्ट करने से पहले वो एक चीज़ दिखा देता हूँ आपको। जैसे एक बार मैं आपको अपना ब्रेक कैलिपर मूव करके दिखाता हूँ कि वो कितना मूव करता है, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं, मैंने अभी अपना ब्रेक कैलिपर जो मूव किया वो कितना अंदर बाहर की तरफ मूव करता है। कुछ लोगों को लगता है कि हमारे जो ब्रेक कैलिपर होते हैं बहुत टाइट होते हैं, बहुत स्टिफ होते हैं। ऐसा नहीं है, ब्रेक कैलिपर हमारे बहुत ज़्यादा मूव करते हैं जब हम ब्रेक अप्लाई करते हैं। बट विद टाइम होता क्या है, जो हमारे ब्रेक कैलिपर है उनके जो अंदर स्लाइडर पिन होते हैं, जो स्लाइडर पिन होते हैं उन्हीं के ऊपर हमारा ब्रेक कैलिपर पूरा मूव करता है। जैसे कि मैंने आप देख सकते हैं नीचे की तरफ एक रबड़ा पार्ट था, उसको निकाला हुआ है, जहाँ पे आपको एक गोल्डन कलर की पिन टाइप की दिख रही होगी। तो वो जो उसके अंदर जो ग्रीसिंग वगैरह होती है वो खत्म हो जाती है, और जो हमारे ब्रेक कैलिपर वो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है, जिससे कि वो अच्छे से मूव नहीं कर पाता है। और जिसकी वजह से जो आपका जो टाइट व्हील चलता है उसकी प्रॉब्लम भी आपको हो सकती है, क्योंकि आपको ब्रेक कैलिपर मूव नहीं कर पाता तो वो आपका हमेशा ही टायर का जो डिस्क पैड होता है उसके साथ वो टच करके चलता है, जिससे कि आपका टायर टाइट रहता है। तो इन सारी प्रॉब्लम्स को आप ठीक कर सकते हो आप अपनी नॉर्मल सी सर्विसिंग करके, ठीक है। तो वही सब मैं आपको इस वीडियो में आपको आगे बताने वाला हूँ कि कैसे उसकी सर्विसिंग करनी है, क्या क्या आपको चीज़ों को ध्यान रखना है, कैसे आपको पूरा बाइक ब्रेक कैलिपर वगैरह आपको हटाना है बाइक से। इस वीडियो में आपको अपाचे 160 का करके बताने वाला हूँ। मैकेनिज्म सबका सेम ही रहेगा, आपको ऐसा नहीं है कि सर्विसिंग का मेथड चेंज हो जाएगा, सबका मेथड सेम रहेगा। बस ये कि हर बाइक का ब्रेक कैलिपर का डिज़ाइन अलग अलग होता है, तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो मैं इस वीडियो में आपको अपाचे 160 बताने वाला हूँ। अगर आप 160 का कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को देख के कर सकते हैं आराम से, ठीक है। तो हम जो सबसे पहले अभी काम करेंगे वो ये कि जो हमें मास्टर सिलेंडर है और जो नीचे का स्लेव सिलेंडर है, जो नीचे ब्रेक कैलिपर है, उन सबको हटा लेंगे अपनी बाइक पे से। तो उसका हम काम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो जो सबसे पहला काम करना है वो ये है कि हमें जो दो नट है वो खोल लेने हैं, जो दो बोल्ट हैं वो खोल लेने हैं, जिससे कि हमारा जो ब्रेक कैलिपर है वो फोर्क के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो कई बार ये जो नट है बहुत ज़्यादा टाइट हो जाते हैं, जिससे कि निकालने में बड़ी मुश्किल होती है। तो इसलिए उसके लिए आप थोड़ा WD-40 या फिर कोई भी आप ब्रेक ऑयल वगैरह यूज़ कर सकते हो, क्योंकि अभी हम इनको साफ़ करने वाले हैं, तो ब्रेक ऑयल वगैरह यूज़ कर सकते हो। ब्रेक ऑयल कह रहा हूँ, सॉरी, मैं ल्यूब्रिकेशन ऑयल, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं मैंने अपना दोनों बोल्ट खोल लिए हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा जो नीचे का ब्रेक कैलिपर है वो अलग हो गया है। उसके बाद आपको इसमें एक छोटा सा बड़ा पीस होगा, जिसकी वजह से वो फोर्क्स के साथ अटैच किया हुआ है कंपनी ने, उन दोनों को आपको बाहर निकाल लेना है। आपको पूरा हटाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको सिंपल सा निकाल लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको एक काम करना है, जो आपको ऊपर का भी जो मास्टर सिलेंडर है उसमें जो बेंजो बोल्ट लगा हुआ है आपको उसको लूज़ कर लेना है। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको उसको लूज़ करना है, पूरा हटाना नहीं है, क्योंकि इसको हम बाद में पूरा हटाएंगे। और आपको इसे ध्यान रखना है, जब आप इसको थोड़ा लूज़ करो तो अपना जो फोर्क है, जो अपना फोर्क है, उसको थोड़ा उस साइड की तरफ पुश कर दो, हैंडल को उस साइड की तरफ पुश कर दो, जिससे कि उसमें ढलान रहे, जिससे हमारा जो ब्रेक ऑयल है वो बाहर की तरफ ना आए, ठीक है। और जैसे आप देख सकते हैं मैंने वो लूज़ करके छोड़ दिया है बेंजो बोल्ट। उसके बाद आपको जो मास्टर सिलेंडर जिस नट से कसा हुआ है हमारे हैंडल के ऊपर, उनको हटा लेना है, और उससे हमारा जो मास्टर सिलेंडर पूरा फ्री हो जाएगा। उसके बाद हमें जो अपने जो स्टार्टिंग में बेंजो बोल्ट लूज़ किया था ब्रेक लाइन का, उसको पूरा खोल के निकाल लेना, ठीक है। और मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं मैं अपना पूरा इस बेंजो बोल्ट को पूरा खोल के अलग कर रहा हूँ, क्योंकि अगर इसको नहीं खोलेंगे तो हमारा जो ब्रेक लाइन है वो निकलेगी नहीं, इसको हटाना ज़रूरी है। कुछ बाइकों में बिना बेंजो बोल्ट खोले ही निकल जाते हैं ब्रेक लाइन, तो आप उनमें वैसे सिंपल भी कर सकते हैं, बट अपाचे 160 में हटाना ही पड़ता है बेंजो बोल्ट को। और आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, जब आप उसको मास्टर सिलेंडर को हटाओ और जो ब्रेक लीवर हटाओ, तो उसको आप सीधा खड़ा करो, क्योंकि उसमें से थोड़ा बहुत ब्रेक ऑयल निकलेगा, और ब्रेक ऑयल स्किन और पेंट के लिए अच्छा नहीं होता, ठीक है। उसके बाद आपको दोबारा से बेंजो बोल्ट को कस लेना है मास्टर सिलेंडर के साथ, ठीक है। तो इसके आगे का काम हम घर जाके स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड जैसे आप देख सकते हैं मैं पूरा मास्टर सिलेंडर और पूरी किट जो असेंबली है बाहर ले आया हूँ। तो हमें इसमें जो काम करना है वो ये है कि हमें इसमें और सेंसर वगैरह जो भी लगे हुए हैं, जो छोटे छोटे पार्ट लगे हुए हैं, उन सबको हटा लेना। जो सबसे पहली चीज़ मैंने हटाई है वो है हमारा ब्रेक सेंसर, जो जब हम ब्रेक प्रेस करते हैं तो उसको ट्रिगर करता है, उसको ऑन करता है, ठीक है। उसके बाद हम अपना जो ब्रेक लीवर है उसको हटा लेते हैं, ठीक है। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको अभी भी बेंजो बोल्ट हटाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको हम पूरे सफाई के दौरान कुछ भी करेंगे उसमें बेंजो बोल्ट नहीं हटाएंगे, क्योंकि अंदर पानी चला जाएगा तो उसकी वजह से दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो नहीं हटाएंगे, ठीक है। आपको चीज़ का ध्यान रखना कि वो टाइट रहे अच्छे से।
अब मैं जो अपना ब्रेक लीवर हटाने का काम स्टार्ट कर दिया। जैसे आप देख सकते हैं मैंने अपना पूरा ब्रेक लीवर हटा लिया और पूरा ब्रेक असेंबली खोल ली है, ठीक है। ये जो मास्टर सिलेंडर वो तो हमारा कंप्लीट हो गया। अब हमें जो नीचे का ब्रेक कैलिपर है उसको खोलना है, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं जो स्लाइडर पिन है वो अभी भी कितना मूव कर रही है, पर थोड़ा थोड़ा टाइट है अभी भी, ठीक है। तो अब हम इसको जो स्लाइडर पिन है, जो ब्रेक पैड है, उनको हटाने का काम स्टार्ट करते हैं, जिससे कि हम अंदर से सारी चीज़ों को साफ़ करके ग्रीसिंग करके दोबारा से इंस्टॉल कर पाएँ, असेंबल कर पाएँ। तो जो सबसे पहले आपको काम करना है वो ये है कि जो हमारे ब्रेक पैड होती है उनकी जो पिन होती है, वो एक जो पिन होती है वो कवर होती है एक फ्लैट स्क्रू ड्राइवर की मदद से, ठीक है। तो उसको ऊपर जो एक कवर लगा होता है उसको आपको खोल लेना है। जो पिन के ऊपर जो कवर होता है ब्लैक कलर का, उसको आपको खोल लेना है, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं मैंने जो ब्रेक पिन होती है, ब्रेक पैड की पिन होती है, उनके ऊपर जो कवर होते हैं उनको दोनों को खोल लिया है। और अब मैं जो ब्रेक पैड की पिन होती है उनको खोलने का काम स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो उसके लिए आपको एलन की लगेगी। हर बाइक की एलन की अलग अलग हो सकती है। अपाचे में ये वाली एलन की लगती है, जैसे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने दोनों पिन हैं जो उनको लूज़ कर लिया, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो जैसे आप इन ब्रेक पिन्स को, जो ब्रेक पैड की पिन्स हैं, उनको लूज़ करोगे, वैसे हमारे दोनों ब्रेक पैड अपने आप ही निकल जाएंगे, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं ब्रेक पैड भी घिसे हुए, तो इनको भी हम बाद में चेंज कर ही देंगे। तो जैसे ही आप अपना ब्रेक पैड निकालोगे दोनों, तो हमारी जो स्लाइडर पिन है वो अपने आप ही बाहर निकल जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं अपने आप ही बाहर आ गया। ये मतलब किसी चीज़ से कनेक्ट नहीं होता है, जिसमें कोई नट बोल्ट नहीं लगा होता है, ठीक है। तो जो अपना जो बूट पिन है, जैसे जो मैंने अभी पार्ट निकाला, इसको बूट पिन कहते हैं बेसिकली। तो ये जो बूट पिन है इसको हम बाहर निकाल लेते हैं, क्योंकि हम इसमें बाद में जो सफाई वगैरह करेंगे, अच्छे से इसकी डिग्रीसिंग वगैरह करके, इसमें फिर से ग्रीसिंग करके फिर दोबारा स्लाइडर पिन वगैरह हम इंस्टॉल करेंगे। तो जैसे आप देख सकते हैं अभी जो मेरा ब्रेक कैलिपर है उसकी हालत कैसी है, अभी आप देख सकते हैं कितना रस्ट वगैरह उसमें लगा हुआ, कितनी गंदगी है। तो यही सारा जो रस्ट है, यही सारी जो गंदगी है, यही बेसिकली रीज़न होती है कि हमारा जो ब्रेक पैड है, जो ब्रेक कैलिपर, अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाता, क्योंकि जो स्लेव सिलेंडर होते हैं वो अच्छे से फ्रीली से मूव नहीं कर पाते, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं, एक बार मैं आपको डे लाइट में दिखा रहा हूँ कितने गंदे हैं, ठीक है, मास्टर सिलेंडर और स्लेव सिलेंडर, ब्रेक कैलिपर सॉरी। तो हम इनको जो अब अपना साफ़ करने का काम स्टार्ट करते हैं। आप इसको साफ़ करने के लिए कोई भी मतलब कार शैम्पू, डीग्रीसर वगैरह यूज़ कर सकते हैं। आप पेट्रोल वगैरह या हार्श केमिकल का यूज़ मत करना, ठीक है। तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ हल्का सा, मतलब पहले कार शैम्पू ला के और इसको ना दिखाता हूँ कितनी गंदगी निकलती है। जैसे आप देख सकते हैं कितनी गंदगी है, मतलब उसके अंदर। मतलब यार, मतलब 1 डेढ़ साल आप बाइक चलाते हो, मतलब आप कभी साफ़ नहीं करते इन चीज़ों को, तो इसलिए मतलब इसमें रस्ट वगैरह लगना नॉर्मल सी बात है। और मतलब इस रस्ट की वजह से ना होता क्या है, जो हमारा जो स्लेव सिलेंडर होता है, जो नीचे की तरफ जो सिलेंडर होता है, वो इतना रस्टी हो जाता है कि वो उसकी जो मूवमेंट होती है वो फ्रीली नहीं हो पाती है, या फिर जो स्लाइडर पिन होती है वो इतनी ज़्यादा टाइट हो जाती है कि वो फ्रीली मूव नहीं कर पाती, जिस वजह से हमें प्रॉब्लम होती ही होती है। तो इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए, बट हम मतलब बहुत कई बार आलकस कर जाते हैं, फिर नहीं करते इन सब चीज़ों को, मतलब नेगलेक्ट कर देते हैं। पर ये मतलब करनी नहीं चाहिए, क्योंकि इन सब चीज़ों को आप साफ़ रखोगे तो आपको एक फ़ील अलग ही रहता है, मतलब बाइकिंग वगैरह का, मतलब आपको जो ब्रेक वगैरह की जो क्रिस्प फील होती है वो रहती है, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अच्छे से साफ़ कर लिया है। और आपको एक चीज़ मैं बता दूं, जो आपको जो स्लेव सिलेंडर है, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, जो ये स्लेव सिलेंडर है, इस पर अगर आपको बहुत ज़्यादा रस्ट लगा हुआ है तो आप इसको जो स्टील वाला स्क्रबर आता है उससे साफ़ कर सकते हैं। मतलब आपको कोई सैंड पेपर वगैरह यूज़ मत करना, उससे आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। आप जो स्टील वाला स्क्रबर होता है उससे साफ़ कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पर सारा काम कम्प्लीट हो गया है वॉशिंग का। मैंने यहाँ पर सारा काम अपना कंप्लीट कर लिया वॉशिंग का, और सिंपल सा पानी से धो लेते हैं इसको, ठीक है। मैंने यहाँ पे कोई पेट्रोल या कोई हार्ड मतलब केमिकल यूज़ नहीं किया है, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं हमारा मास्टर सिलेंडर और जो स्लेव सिलेंडर है, जो ब्रेक कैलिपर है नीचे का, वो कितना साफ़ हो गया, मतलब उनकी काया पलट हो गई है, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं, और मैं आपको अच्छे से क्लोजली दिखा देता हूँ कि हमारा जो नीचे का स्लेव सिलेंडर थे, ब्रेक कैलिपर के जो सिलेंडर थे अंदर दोनों, वो कितने साफ़ हो गए हैं। आप देख सकते हैं कि पहले कितने रस्टी थे और कितने अब साफ़ हो गए हैं, ठीक है। तो जैसे आपको एक चीज़ मैं बता रहा हूँ कि जैसे अभी मैं इसमें बताने वाला हूँ कि जैसे इसके ऊपर जो रस्ट लगा होता है, इसकी वजह से जो प्रॉब्लम होती है अब वो नहीं होगी। बट हमें जो आगे का काम स्टार्ट करने से पहले एक काम करना है, वो ये है कि हमारे जो सिलेंडर बाहर निकले हुए हैं इनको हमें अंदर की तरफ पुश करना है। तो आपको एक अंदर की तरफ पुश करने के लिए आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो आपको प्लायर्स से कर लेना है और घुमा घुमा के करना है। आपको अगर इसको सीधा पुश करोगे अंदर की तरफ तो नहीं जाएंगे, आपको इसको प्लायर से अच्छी तरह से पकड़ना है। आपको मतलब ऐसे इसको प्लायर को इससे फिसलने नहीं देना, क्योंकि इस पर अगर स्क्रैच आएंगे तो आपको जो अंदर की ओरिंग वगैरह होती है वो कट जाती है कई बार। तो आपको इसको अच्छे से प्लायर से पकड़ के घुमा घुमा के अंदर की तरफ पुश कर देना है, ये ऐसे ही चला जाएगा, ठीक है। क्योंकि हम नए ब्रेक पैड लगाएंगे तो उसके लिए इसमें स्पेस होनी चाहिए। ये पहले वाले जो ब्रेक पैड उसके हिसाब से बाहर आए हुए थे, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं जो हमारा स्लेव सिलेंडर थे ब्रेक कैलिपर के, वो अंदर चले गए, ठीक है।
तो अब जो मैं काम कर रहा हूँ वो ये है कि जो हमारे जितने भी नट बोल्ट स्क्रू ड्राइवर पिन थी, मतलब पिन्स वगैरह थी, जो स्लाइडर पिन थी, बूट पिन थी, सारी जो जितने भी पार्ट थे मतलब ब्रेक के, उन सबको अच्छे से डिग्रीज कर रहा हूँ। और मैं डिग्रीसिंग के लिए यहाँ पे WD-40 यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं सारी चीज़ों को पहले अच्छे से डिग्रीज कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने सारी चीज़ों को अपने अच्छे से डिग्रीज कर लिया, जितने भी सेंसर वगैरह थे, जितने भी बोल्ट्स थे, नट्स थे, सबको अच्छे से डिग्रीज कर लिया। जो बूट पिन थी उनको भी अच्छे से डिग्रीज कर लिया है, और उनके अंदर से मतलब साफ़ कर लिया जो WD-40 था। तो हमें जो सबसे पहला काम करना है वो ये है कि जो बूट पिन जिसके अंदर की स्लाइडर पिन चलती है, उसमें ग्रीसिंग करनी है, उसमें अच्छे से ग्रीस भरनी है, ठीक है। तो जो मैं यहाँ पे ग्रीस यूज़ कर रहा हूँ वो हाई टेम्परेचर ग्रीस है, कैस्ट्रोल की स्फीरोल 80 के, ठीक है। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना, आप जब भी बूट पिन वगैरह में या फिर कोई भी ऐसी ब्रेक्स वगैरह में ग्रीस यूज़ करो, हाई टेम्परेचर ग्रीस होनी चाहिए, क्योंकि हमारे ब्रेक्स जो होते हैं मतलब कई बार फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं तो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, जिस वजह से जो नॉर्मल ग्रीस होती है वो टिक नहीं पाती उस टेम्परेचर पे, और वो पिघल के निकल जाते हैं। तो इसलिए आप हाई टेम्परेचर ग्रीस करो अच्छी परफॉर्मेंस के लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कैस्ट्रोल की स्फीरोल 80 के यूज़ कर रहा हूँ। तो उसके बाद जो मैं अपना बूट पिन उसको अंदर लगा लिया, और उसके बाद मैं फिर से उसमें थोड़ी सी ग्रीस भर देता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, जो मेरी एक बूट पिन है वो लग गई है, और जो दूसरी बूट पिन जो मेन बूट पिन है उसके अंदर भी मैं ग्रीसिंग कर रहा हूँ। इसमें अंदर की तरफ ग्रीसिंग पूरे अच्छे से कर लेनी है आपको। मैं स्लाइडर पिन की मदद से ही ठोक ठोक के उसके अंदर पूरा ग्रीस भर रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद जो बूट पिन का जो कवर है उसके ऊपर लगा दिया है, ठीक है। जो ये डस्ट कवर है इसके ऊपर लगा दिया, ठीक है। उसके बाद आपको जो स्लाइडर पिन है जैसे हमने निकाली थी स्टार्टिंग में, वैसे आपको उसके अंदर लगा देनी है। पर उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा रहा हूँ कि मैं जो नए ब्रेक पैड यूज़ करने वाला हूँ इसमें, तो मैं TVS के ही जो नए ब्रेक पैड ले आया हूँ, तो वही मैं इसमें यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। तो हम ब्रेक पैड को साइड में रख लेते हैं। तो जो आपको सबसे पहला काम करना है पूरे असेंबली के लिए, जो आपको स्लाइडर पिन जो आपने जैसे पहले निकाली थी वैसे आपको लगा लेनी। TVS अपाचे 160 में जो है एक जो स्लाइडर पिन है वो मोटी है, एक पतली है, तो आपको अपने आप अंदाज़ा पता चल जाएगी कैसे लगेगी, ठीक है। उसके बाद आपको जो पीछे वाला ब्रेक पैड है, ठीक है, जो आप पीछे वाले साइड का ब्रेक पैड है, जैसे अब मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसमें जैसे यू शेप का कट बना हुआ है, इसको आपको पीछे की तरफ लगा लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको जो अपनी स्लाइडर पिन है उसको पीछे की तरफ खींचना है, ठीक है। उसके बाद आपको जो आगे वाला ब्रेक पैड है उसको लगा लेना अंदर की तरफ, ठीक है। आपको मतलब इसमें कोई ऐसा वो नहीं करना पड़ेगा, आप इजीली स्लाइड करोगे वो इजीली चला जाएगा इसमें, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं हमारे जो दोनों ब्रेक पैड हैं वो अच्छे से चले गए। अब इनको जो हमें कसना है, जो इसकी जो पिन्स हैं, ब्रेक पिन्स हैं, ब्रेक पैड की पिन है, उनको हमें लगाना है। तो मैं जो ब्रेक पैड की पिन है उन पर भी अच्छे से ग्रीसिंग कर रहा हूँ, क्योंकि जो ब्रेक पैड है वो भी मूव करते हैं हल्का फुल्का, तो इसलिए मैं उस पर भी थोड़ी सी ग्रीसिंग कर रहा हूँ, वही कैस्ट्रोल की ग्रीस यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं क्लोजली की मतलब ऐसे टिके रहते हैं, मतलब ब्रेक पैड जो है इस तरह से हमें टिके रहते हैं। तो दूसरी पिन भी मैं इसको लगा लेता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने जो दोनों ब्रेक पैड की पिन है उनको अच्छे से कस लिया, और उनके ऊपर जो है आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो ब्रेक पैड की पिन होती है उनको अच्छे से कसना है, क्योंकि ये पार्ट आप लूज़ नहीं छोड़ सकते। वैसे तो ये बाहर निकलेंगे ही नहीं कभी भी, क्योंकि इनके ऊपर जो कवर होता है वो भी लगा रहता है, इसलिए बाहर तो नहीं निकल सकती, पर आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि कैसे रहें, ठीक है। तो मैं जो ब्रेक पिन है उन दोनों के जो कवर हैं उनको लगा लेता हूँ, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने दोनों ब्रेक पिन से कवर हैं उनको लगा लिया। उसके बाद जो मैं अपना जो मास्टर सिलेंडर है, ऊपर वाला सिलेंडर है, उसको जो ब्रेक लीवर है उसको लगाने का काम स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं मैंने ब्रेक लीवर उसको लगा लिया है दोबारा। उसके बाद जो आपको काम करना है वो ये कि जो आपको जो सेंसर है जो पीछे की ब्रेक लाइट को ऑन करता है उसको भी लगा लेना है। और मैंने जो मेरे को एक बात बताना भूल गया, जो मैंने अपना जो ब्रेक सेंसर है ये वाला सेंसर है उसको भी अच्छे से WD-40 से साफ़, या आप इसको साफ़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है WD-40 से, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं मैंने जो ब्रेक सेंसर है उसको भी लगा दिया, उसकी जो वायरिंग है उसको भी इसमें अंदर डाल रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं हमारी जो सारी वायरिंग का काम है, जो सारी असेंबली है वो कंप्लीट हो गई है, और हमारे जो स्लाइडर पिन है बिल्कुल फ्रीली मूव कर सकते हैं अब। तो मैं अभी इसमें वीडियो में आपको और ज़्यादा लंबा नहीं बनाना चाहता, क्योंकि और अगर मैं वीडियो लंबा बनाऊंगा तो आपको फिर
मतलब ये बताऊंगा कि कैसे लगाना है बाइक में दोबारा, तो वीडियो और लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं ये आपको नहीं बताऊंगा। ठीक है, आप जैसे हमने निकाला स्टार्टिंग में इसको रिवर्स करके आप इसको लगा सकते हैं। ठीक है, तो जैसे अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि हमारे जो स्लाइडर पिन वगैरह कितने फ्रीली मूव कर रहे हो, जो हमारा जो पूरा असेंबली है बिल्कुल क्लीन हो चुकी है। बस अब आपको एक चीज़ का दिक्कत होगा कि वो आपको दोबारा इसमें ऑयल वगैरह भरना पड़ेगा, प्रेशर बिल्डअप करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं पहले एक वीडियो डाली हुई है कि आपको मतलब कैसे अपना ब्रेक ऑयल है वो चेंज करना है। ठीक है, तो आप वीडियो देख सकते हैं, जिससे आपको हेल्प मिल जाएगी कैसे आप अपना दोबारा ऑयल वगैरह का जो प्रेशर वो बना सकते हैं ईजिली। ठीक है, जैसे आप देख सकते हैं पूरा जो असेंबली बिल्कुल साफ़ हो चुकी है, कोई रस्ट नहीं है बिल्कुल। और मतलब जब ब्रेक यूज़ करोगे ना इसके बाद, तो आपको मतलब एक वो फील पता चल जाएगा यार। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इसी के साथ वीडियो पसंद आई तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप मेरे से कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।